सो फ्रेंड्स, हमने कोप जर्सी से आज प्लेयर वर्जन जर्मनी की जर्सी मंगाई है, होम जर्सी। तो मैं थोड़ा डिफरेंस बता देता हूँ आपको प्लेयर वर्जन जर्सी में और फ़ैन वर्जन जर्सी में। प्लेयर वर्जन जर्सी हमने होम जर्सी मंगाई है, वाइट जर्सी। इसमें सबसे पहला डिफरेंस तो ये है, जो इसके स्ट्रिप्स हैं ये इलास्टिक हैं, और जो ये फ़ैन वर्जन जर्सी है इसमें सिंपल कपड़ा। और दूसरा डिफरेंस है कि ये इसका जो लोगो है वो प्रिंटेड लोगो है, ये मतलब स्टिच्ड लोगो है। इसका ये वाला लोगो भी स्टिच्ड है, और यहाँ इसमें एरो रेडी लिखा हुआ है। और इसका जो कट है वो अब स्ट्रेट कट है टी शर्ट का, देखें। लेकिन इस वाली का कट हेल्म कट है। इसमें एक एक्स्ट्रा लोगो भी है, ऑथेंटिक लोगो। और यहाँ पे ये लोगो भी लिखा हुआ है इसमें। इसका कट बड़ा प्यारा है और हीट ड्राई है यहाँ पे। इसमें एक थोड़ा प्रॉब्लम आ गई थी, इसमें ए मिसिंग है, तो हमने रिप्लेसमेंट के लिए इसको बोल दिया है। लेकिन इसका कपड़ा और उस कपड़े में बहुत फ़र्क है। इसमें आप देख सकते हैं ये हीट ड्राई कपड़ा है, बिल्कुल भी स्वेटिंग इसमें नहीं होती। ये दूसरा कपड़ा जो काफ़ी सिंपल कपड़ा है फ़ैन वर्जन का। इसकी बैक साइड में भी 4 स्टार्स लगे हुए हैं यहाँ पे। ये रबराइज्ड हीट लोगो है, ये दूसरा स्टिच लोगो नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी फ़र्क है कपड़े का। इसका कपड़ा काफ़ी सही है, वो पहन के दिखा देते हैं एक बार इसका कैसा लुक आ रहा है इसका। इस वाले से तो काफ़ी अच्छा है फ़ैन वर्जन से। This is how we look in the player version of German jersey. We also have that cut. Also, Adidas logo, whole World Cup stars. This is a fan jersey, and we can see a lot of difference between fan version and a player version. You can see the Deutschland.